हमारे योद्धा। चमत्कार हो गया। योद्धाओं ने हमारी पुकार सुन ली और वो यहाँ आ गए। जरा यहाँ ध्यान दीजिए, मैं आपकी शक्तियाँ अभी आपको बता देता हूँ। ओ शानदार, पवित्र तलवार के मालिक, बहुत बढ़िया। पवित्र मैजिक और लाइट, विंड, लाइटनिंग, आइस मैजिक का इस्तेमाल करने की ताकत। एक इंसान के पास इतनी शक्तियाँ होना आम बात नहीं है। प्लीज हमारे रेज सेगर राज्य की रक्षा कीजिए। दूसरी दुनिया के योद्धाओं, आप हमारी आखिरी उम्मीद है। क्या ये वही है जो मैं सोच रहा हूँ? हम दूसरी दुनिया में पहुँच गए हैं? एक और योद्धा, मुखोदा सुयोशी, उम्र 27 साल। आपकी खास स्किल है ऑनलाइन चीजें खरीदना। क्या मतलब? यहाँ ऑनलाइन चीजें ऑर्डर कर सकते हैं। स्किल का कोई काम भी है? इसमें स्किल वाली तो कोई बात नहीं। लगता है आपके पास बस यही एक स्किल है। बाकी तीनों के पास हद से ज्यादा ताकतवर स्किल्स हैं। आपको यहाँ बुलाया गया है, इसलिए आपको हमारे राजा से मिलना होगा। अच्छा, राजा से मिलना है? डीमन किंग कभी कभार हमारे